ये है फुट सैनिटाइज़र। ये फुट से ऑपरेट कर से ऊपर हैंड में सैनिटाइज़र आएगा। ये अभी कैसे रिफ़िल करना मैं आपको दिखाता हूँ। अभी ये ऊपर का ये स्टैंड को पकड़ के और एक तरफ ये सैनिटाइज़र होल्डर को साइड में करना और कैप ऐसे निकाल के ऊपर और एक कैप निकाल के सैनिटाइज़र का अभी इसमें फिल कर लेना। और फिल होने के बाद में भी ऐसा क्लोज करके होल्डर के अंदर लगा के कैप क्लोज करके ये सेटअप कर लेना। रिफिल हो गया।